आज हम आपको फ्राइज़ और वेजेस बनाना सिखाएंगे। फ्राइज़ तो सब बना लेते हैं, वेजेस का थोड़ा सा कटिंग का तरीका डिफरेंट होता है। हम आपको बताएंगे आज के कैसे बनते हैं। अभी हम इसके लिए हमें चाहिए होगा पीलर। हमें इससे सारे कुछ हमने पोटैटोज़ दिए हैं, इनको हम पील कर लेते हैं। साथ में हमने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। ये हमने पोटैटोज़ सारे छील लिए। अब इसकी कटिंग करेंगे। मेन काम इसमें कटिंग का होता है और मसाला लगाने का होता है। अब कटिंग से ये पता लगेगा कि जो है ना ये फ्राइज़ और वेजेस में क्या डिफरेंस होता है। अब इसके हम इस तरह से दरमियान में से काटेंगे, 3 पीसेस कर लेंगे पोटैटो के। और फिर इसके साइड से जो होगा ये बेसिकली वेजेस बन जाएगा और बीच के पोटैटोज़ बन जाएंगे। उसके जो फ्राइज़ होते हैं ये वेजेस बन जाएगा। आप बाज़ार में खाते हैं जाके वेजेस, आपको स्पेशली इन लॉकडाउन में वो आपको पता लगेगा कि ये सेम टेस्ट आता है। इस तरह से इसके 3 हिस्से कर लें। साइड वाला जो है ये वेजेस में बन जाएगा और बीच वाला जो है ये फ्राइज़ में बन जाएगा। आपने बस ये दरमियाने साइज़ के लेने हैं पोटैटोज़। उनके हर पीस के 3 पीस करने हैं और हर पोटैटो के 3 पीसेस करने हैं। इस तरह से एक ऊपर से, नीचे से और एक दरमियान में पीस आ जाएगा। ठीक है व्यूअर्स, ऐसे कर लिया मैंने। अभी ऑयल गर्म हो रहा है, हमने थोड़ा तेज़ करें ताकि जल्दी गर्म हो जाए। तो ये हमारे वेजेस और फ्राइज़ के लिए पोटैटोज़ कटके में ये हमने बीच में सारे पोटैटोज़ डाल दिए। जो साइड्स के हैं वो वेजेस हो जाएंगे और जो बीच के हैं वो फ्राइज़ बन जाएंगे इसके। अब आपको वेजेस एंड फ्राइज़ मिक्स मिलेगा। आप इसको घर में इजीली बना सकते हैं, जबकि हम समझते हैं कि वेजेस जो घर में नहीं बन सकते। इसमें मेन कटिंग होती है जिसकी वजह से वेजेस का डिफरेंस होता है। बाकी इस पर मसाला हम आपको लगाना बताएंगे, क्योंकि मसाला लगाने के तरीके से ही टेस्ट में डिफरेंस होता है। अभी इसमें चूँकि अभी कोई 12-13 मिनट लग जाएंगे, इसलिए अभी हम इसको इसी तरह छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए, फिर दोबारा आते हैं इस पर। अब हमें 4-5 मिनट हो गए, ये भी बॉयल कर रहा पक रहा है। इसके हम थोड़ा सा देख लेते हैं बीच बीच में डायरेक्शन चेंज करने के लिए। तो देख लेते हैं क्योंकि ये जल तो नहीं रहेगा कुछ, इसे जल्दी नहीं चलते। 10 मिनट के बाद इस पे आएगा कि थोड़ा सा पते में। अभी हमें 5 मिनट हुए हैं। हम इसकी डायरेक्शन चेंज कर देते हैं थोड़ी सी। इसमें आप देखेंगे इसके लिए ज़रूरी है कि जो है ना ऑयल ज़्यादा हो, इसमें डिप हुए हो, ताकि ये जल्दी बन जाए, हर तरफ से बन जाए। और साथ में ज़्यादा ही अगर फुल ऑयल में डिप हुए हो और ऑयल गर्म हो तो अपने अंदर ज़्यादा ऑयल भी नहीं लेता। ये हमने चाट मसाला की क्वांटिटी रखी हुई है, सॉल्ट की रखी हुई है और केचप और नेशनल के चाट मसाले इस बाउल में भी डालेंगे। अभी थोड़ा पक जाइए, हम थोड़ा सा अंदर डिप कर देते हो। अभी थोड़ी देर बाद दोबारा आते हैं। अभी फ्राइज़ स्टार्ट हुए हुए जब से हमने इसको पोटैटोज़ को ऑयल में डाला है, तकरीबन 13 मिनट्स हो चुके हैं, 13 मिनट हो गए। अब हम इसको ज़रा देखते हैं कि क्या कंडीशन है। थोड़े थोड़े ये हल्के हल्के क्रिस्पी हैं, साइड से बनना शुरू हो गया। अभी जल्द बन जाएंगे। इसकी हम डायरेक्शन थोड़ा सा कर देते हैं ताकि आपस में ना जुड़ेंगे और हमें पता भी लग जाए कि ये ज़्यादा लाल तो नहीं हो रहे। अभी 2-3 मिनट्स में ये बन जाएंगे, क्योंकि थोड़े सख्त है साइड से।
इसकी स्किन हार्ड हो रही है, अभी ये खुश्क होगा अंदर से पक जाएगा सारा। अभी हम इसको ये रख देते हैं यहाँ पे। अभी ये काफ़ी हद तक बन गए और ये अभी थोड़ी देर में इसको हम निकाल लेते हैं, बस थोड़ा सा इसको घुमा के। ये आप देख सकते हैं हल्के हल्के सूख हो रहे हैं। इस बोल हमने रखा हुआ ताकि इसमें हम मिक्स कर सकें, मिक्स करने के लिए बोल है। अभी इसको थोड़ा सा इस तरह से करके, ये काफ़ी अच्छा इसके लिए है ऑयल फिल्टर करने के लिए, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। लेकिन क्रिस्पी होने की वजह से आपको आवाज़ भी आई होगी इसकी फिरने की। हम स्क्रीन को थोड़ा कम कर दें। इसको हीट बंद कर देते हैं। ये काफ़ी अच्छा है, इसमें ऑयल जो फिल्टर हो जाता है। इसमें डाल दिया हमने। ये आप देख रहे होंगे इसमें वेजिस की शेप है जो आपको बाज़ार से मिलती हैं स्पेशल जाके, थोड़े मोटे होते हैं, अंदर सही पक जाते हैं। अब हम इसके अंदर डालते हैं साल्ट। ये बाउल इतना बड़ा हमने इसलिए लिया ताकि इसके अंदर हम आराम से मिक्स कर सकें चीज़ों को, क्योंकि जिस तरह से मिक्स होगा उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। वरना होता है कि सिर्फ ऊपर ऊपर रह जाता है। हाथों से अगर आप मिक्स करते हैं तो फिर भी जो है सही मिक्स नहीं हो पाता। और देखिए इसको मिक्स से करते हैं। ये मिक्स हो गया है। ये हमने इसमें इस प्लेट में डाल दिए। इसके ऊपर अब हम थोड़ा सा केचप डाल लेंगे। ये केचप हमारे पास पड़ी हुई है, शंगरीला का बहुत अच्छा टेस्ट होता है। इसको भी हम इसके ऊपर डाल लेते हैं। ये हमने इस पर केचप डाल लिया। अब ये रेडी है सर्व करने के लिए। अब हम इसको फोक के साथ जो है सर्व कर लेते हैं और खा के देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। एक बीच में से वेजी निकालते हैं। ये देखिए वेजी की शेप ऐसी होती है। कब हम खाते हैं, बहुत मज़ेदार है। आप ये घर में बनाएं, खुद भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं और इन्जॉय करें। थैंक यू। और अगर आपकी फैमिली नहीं है, दोस्तों के साथ पार्टी करें, उनको भी बीच में इन्वॉल्व करें और आप मूवी देखें। स्पेशली जब लॉकडाउन है तो आप इन्जॉय करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।